हेलो दोस्तों, आज का विषय प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की जानकारी लेना है। इसके अलावा प्रेजेंट इंडेफिनिट पर आधारित पैसेज मिलेंगे जिनमें शब्दों की जानकारी दी गई है। तो चलिए सीखते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट। दोस्तों, यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए सीखते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट। इसकी पहचान है ता है, ती है, ते हैं। इट शोज हैबिट शोइंग सेंटेंसेज प्रेजेंट इंडेफिनिट, यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट का वाक्य हैबिट बताता है, आदतें बताता है। जैसे वह पढ़ता है, ही रीड्स, वह बस चलाता है, ही ड्राइव्स अ बस, वह सब्जी बेचता है, ही सेल्स वेजिटेबल्स। इन तमाम वाक्यों में हैबिट बताए जा रहे हैं। पढ़ना उसकी आदत है, बस चलाना उसकी आदत है, सब्जी बेचना उसकी आदत है। तो चलिए पैसेज के साथ सीखते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट। ही ट्रेवल्स ऑन दिस रोड, वह इस सड़क पर यात्रा करता है। वाइल दिस इज वर्स देन एनी अदर रोड, जबकि यह किसी दूसरी सड़क से खराब है। दिस इनहिबिट्स मूवमेंट ऑफ व्हीकल्स, यह दूसरी गाड़ियों के मूवमेंट को रोकता है। पता नहीं कैसे वह इस सड़क पर चलता है। यहाँ प्रेजेंट इंडेफिनिट के बारे में बताया गया है। एस या एस का इस्तेमाल तभी करते हैं जब सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर हो। ही, सी, इट, राम, श्याम, असलम, आरिफ एट्सेट्रा जब सब्जेक्ट के रूप में हो, उस कंडीशन में वर्ब के साथ एस या एस का इस्तेमाल किया जाता है। चलिए दूसरे पैसेज में सीखते हैं प्रेजेंट डेफिनेट। यू राइट मोर, तुम ज़्यादा लिखते हो, यह प्रेजेंट इंडेफिनिट का वाक्य है। सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर नहीं है, इसीलिए यहाँ एस या एस का इस्तेमाल नहीं किया गया। यू राइट मोर, तुम ज़्यादा लिखते हो। द आर्टिकल शुड नॉट एक्सीड मोर देन 500 वर्ड्स, यानी आर्टिकल विषय 500 शब्दों से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। तुम ज़्यादा लिखते हो, दिस इज प्रेजेंट इंडेफिनिट। नेक्स्ट, आई स्टे इन गुड होटल्स, मैं अच्छे होटलों में ठहरता हूँ। विच प्रोवाइड ऑल एमिनिटीज़, जो सारी सुविधाएं मुहैया कराता है। यहाँ आई स्टे इन गुड होटल्स, दिस इज प्रेजेंट इंडेफिनिट। सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर नहीं है, इसीलिए यहाँ वर्ब के साथ एस एस का इस्तेमाल नहीं किया गया। आई हैव कंप्लेन अबाउट द पुअर अकोमोडेशन हियर, मुझे यहाँ ठहरने की व्यवस्था गड़बड़ है, इसका कंप्लेन है, मैंने इसके बारे में कंप्लेन किया है। अकोमोडेशन सही नहीं है। दोस्तों, इस प्रकार से हमने इनकी जानकारी हासिल की। उम्मीद है वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट। थैंक यू।